दिखाऊंगी इतना अच्छा प्यारा प्यारा सुंदर सा नज़ारा, इतना अच्छा प्यारा सा नज़ारा। और मैं आपको दीवू दिखाती हूँ, और दीवू दिखाने से पहले मैं आपको एक बहुत कमाल की चीज़ दिखाती हूँ। वो देखिए, पता है आपको बारिश हो रही है, और पता है इस कोरोना वायरस में अच्छे फल उग गए हैं। ये देखिए कितने सुंदर फ्लावर्स हो गए हैं, देख सकते हैं। ठीक है, देखिए आपने। और सबसे बेस्ट जगह तो मुझे पता नहीं कौन सी लगेगा, क्योंकि मैं सेकंड फ्लोर में रहती हूँ, मुझे सब क्लियरली दिखता है। मुझे भी सबसे बेस्ट जगह ही लगे, यहाँ घूम रहे लोग, द बेस्ट प्लेस, और वो भी बहुत अच्छी जगह है गाइस। ओके, जब मैं आपको दीवों को दिखाते हुए मिलती हूँ। महाराज जी, क्यों महाराज पूरी शैतानी हम दीदी के साथ कर रहे हैं हमारी। लेकिन ये बहुत अच्छा है, अगर आप अपनी बालकनी से बाहर नहीं आए तो आप आइए, जल्दी से आइए और बहुत इंजॉय करिए। ठीक है, तो गाइस मेरी इस वीडियो को और देखने से पहले मेरी वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। हाँ, सब्सक्राइब करो और साइड वाली बेल आइकन को भी दबा दो, तो जब भी हम लोग वीडियो अपलोड करेंगे आप लोग को सबसे पहले पता चलेगा। And guys, tell in comment how are my video and give me ideas. तो मैं आपको मिलती हूँ मेरे ही साथ। So guys, I am here and I'm enjoying a lot. ये मौसम तो सबसे अच्छा है, and दिव्यम शर्मा तो शैतानी के धूम में उठ चुके हैं। देखिए आप दिव्यम को, तो आप वहाँ पे जाके क्यों नहीं कर रहे हो? ठीक है, तो गाइस आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि इस वक्त क्या आप आए थे नीचे या नहीं। मैं तो भाई बहुत बार आई हूँ, और नीचे नहीं, बालकनी में। मन तो मेरा नीचे जाने का ही कर रहे हैं, इसलिए मुँह से तो नीचे ही निकल जाए। तो आप बताओ मुझे कैसा लगा आपको मौसम, कमेंट। तो बाय गाइस, ये बहुत छोटी सी वीडियो थी, ये मेरा छोटा मोटा सा व्लॉग था, और इस व्लॉग का नाम मैं रखूँगी, मैं आपको बताऊंगी, टाइटल में देख लेना। आपने टाइटल में देख लिया ना इस ब्लॉग का क्या नाम है? इसका नाम है द वेदर। तो गाइस डोंट फॉरगेट टू लाइक माय वीडियो, सब्सक्राइब टू माय चैनल, प्रेस द साइन नोटिफिकेशन बेल, so whenever I will upload the video you will able to know. Like my video, share my videos, comment, and bye guys, or take care, tata, bye bye.